क्या तुम्हें पता है हमारा शरीर कितना स्मार्ट है? ये हैं टॉप 10 हिडन बॉडी फंक्शंस जो तुम रोज इस्तेमाल करते हो और शायद कभी नोटिस नहीं किए। देखो, इनमें से कितने तुम्हें पहले से पता थे। कानों का ऑटो ट्यूनिंग। हमारे कान छोटे हैं लेकिन काफी स्मार्ट भी। सिर्फ सुनने का काम नहीं करते, इनके पास कुछ हिडन फीचर्स भी हैं। जैसे जब तुम वैक्यूम क्लीनर या हेयर ड्रायर ऑन करते हो, शुरुआत में आवाज इतनी तेज लगती है कि डर सा जाता है, लेकिन कुछ ही सेकंड में आवाज नॉर्मल लगने लगती है। तुम सोचते हो कि तुम एडजस्ट हो गए हो, लेकिन असल में ये कान के अंदर की दो छोटी सी मसल्स हैं, टेंसर टिम्पनी और स्टपीडियस, जो खुद ब खुद कॉन्ट्रैक्ट होकर आवाज की तीव्रता कम कर देती है। बिल्कुल ऐसे जैसे तुम्हारे कानों में मिनी नॉइज फिल्टर लगा हो। दो, पेट का गुर्र गुर्र। लोग सोचते हैं कि पेट की आवाज मतलब भूख लगी है, पर हर बार ऐसा नहीं होता। अक्सर ये तुम्हारे स्टमक और इंटेस्टाइन्स की मूवमेंट होती है, जिसे हम कहते हैं पेरिस्टालसिस। ये तुम्हारे खाने को डाइजेस्ट करने और बॉडी से वेस्ट बाहर निकालने में बिजी रहते हैं। तो अगली बार पेट बोले तो ये जरूरी नहीं कि वो सिर्फ खाने के लिए रिमाइंडर दे रहा हो। तीन, नाक के बाल, नेचुरल एयर फिल्टर। तुम सोचते होगे कि नाक के बाल बेकार हैं और लुक खराब करते हैं, लेकिन ये तुम्हारे शरीर की पहली सिक्योरिटी लाइन है। हम हर दिन जो हवा सांस में लेते हैं उसमें डस्ट, बैक्टीरिया, पॉलन और ढेर सारी इंप्योरिटीज होती हैं। अगर नोज हेयर ना हो तो ये सब सीधा लंग्स तक पहुंच जाए। नाक के बाल तुम्हारे लिए सबसे चीप और रिलायबल एयर प्यूरिफायर है, तो बार बार इन्हें पूरी तरह से साफ करने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये सच में तुम्हारे लिए काम कर रहे हैं।